गुड मॉर्निंग व्यूवर्स। ये सिरप है वैद्यनाथ की अरविंदासव सिरप। ये बच्चों को इंडाइजेशन प्रॉब्लम में, कफिंग प्रॉब्लम में दिया जाता है। तो मैं अपने बच्चे को ये हमेशा देती हूँ। तो आप इसको किसी भी आयुर्वेदिक की दुकान पर ले सकते हैं और इसे आप अपने बच्चे को सुबह सुबह गुनगुने पानी में 2 से 6 ml आप दे सकते हैं। आपके बेबी को इंडाइजेशन प्रॉब्लम भी नहीं होगी, कफिंग प्रॉब्लम भी नहीं होगी और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। तो थैंक यू।